सो हेलो गाइस, अगर आपके ईयरफोन्स में लेफ़्ट की साउंड राइट में और राइट की साउंड लेफ़्ट में आ रही है तो ये वीडियो खास आप ही के लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिसकी मदद से आप जो इस प्रॉब्लम को फिक्स कर पाएंगे। सो गाइस, सबसे पहले मैं आपको बता दूं ये वीडियो केवल जो सैमसंग यूज़र्स के लिए है। सो गाइस, आपने करना क्या है कि आपने गैलेक्सी स्टोर ओपन कर लेना है। जैसे आप गैलेक्सी स्टोर ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे कुछ ऐसे ऑप्शन होंगे। आपने यहाँ पे जो सर्च वाले ऑप्शन में सर्च करना है साउंड असिस्टेंट। आप इस एप्लीकेशन को डायरेक्ट जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी इसको जो डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे जो सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे कुछ ऐसे ऑप्शन होंगे जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। आपको यहाँ पे जो है अदर सिमिलर ऐप में जो फर्स्ट एप्लीकेशन शो होगा साउंड असिस्टेंट का, इसको आपने जो है डाउनलोड कर लेना है। मैंने इसको जो ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है तो मैं इसको यहाँ से जो ओपन कर लेता हूँ। जैसे इसको ओपन करेंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा। आपने यहाँ से जो है ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एडवांस सेटिंग्स का। इस पर आपने जो क्लिक करना है, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन शो होगा रिवर्स स्टेरियो का। इसको आपने यहाँ से जो ऑन कर देना है। इसको ऑन करने के बाद आपकी जो है ईयरफोन की जो है प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। लेफ्ट की साउंड राइट में और राइट की साउंड लेफ्ट में आ जाएगी। सो गाइस, सिंपली ऐसा करके आप जो अपनी प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो गाइस, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो तो नीचे कमेंट करें। Thank you.